गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज हम एक DIY करेंगे। इसमें ये जो है ना हमारा, ये ची ची आवाज़ कर रहा है जब इसको घुमा रहे हैं और ये हार्ड हो गया है, इसमें ची ची आवाज़ आ रही है। तो इसको आज हम फिक्स करते हैं घर पर ही। तो ये मिल्टन का वो है हमारा मॉप। इसको मैंने थोड़ा सा ये इसके हैंडल वगैरह खोले हैं और इसको खोल के देखते हैं इसके अंदर क्या तामझाम है। ठीक है, तो मैं आपको दिखाता हूँ। इसको अभी हमें पेचकस से खोलना पड़ेगा, तो मैं 1 मिनट के लिए आप रुको, मैं इसको खोलता हूँ, फिर दोबारा कंटिन्यू करते हैं। इसमें साइड में वो रहता है, ये मैंने खोल लिया है। तो बस इसका ध्यान ये रखना है कि पहले हैंडल को खोलना है। ये जो हैंडल होता है ना, क्योंकि ये जो हैंडल होता है ये इसके अंदर लगा होता है, तो इसको नहीं खोलोगे तब तक ये खुलेगा नहीं। मेरे को 5 मिनट ये समझने में लगा कि खुल क्यों नहीं रहा है। बाकी उसके बाद में फिर ये देखो ऐसे वाले लॉक लगे हुए हैं इसमें। ये जो लॉक है इनको पेचकस से अगर साइड करोगे तो ये निकल के बाहर आ जाएगा ऐसे। अब ये बाहर आने के बाद इसमें कुछ ज़्यादा रॉकेट साइंस है नहीं, इसको हमें निकालना है। कंपनियां ऐसा बनाती हैं कि बस एक बार बन जाए उसके बाद रिपेयरिंग नहीं होती। अब ये जो है इसके अंदर कुछ भी नहीं है। देखो सिंपल एक प्लास्टिक का वो लगा हुआ है जो घूमता है एक लोहे के ऊपर। अब हम ख़रीदते टाइम इसको तो स्टील का ले लेते हैं, बट अंदर तो कंपनी ने लोहा लगाया हुआ है, तो कितना भी कोशिश करोगे जर तो खाएगा ही। कितनी भी बड़ी कंपनी हो, यहाँ जर लगा हुआ है। अब मैं क्या करता हूँ, इसमें ऑयलिंग करता हूँ। अब आप 1 मिनट होल्ड करो थानी। तो मैंने इसमें आलमंड ड्रॉप्स का जो बादाम का तेल है ना वो लगाया, कर दिया ऑन। अब देखो इसको ऐसे करके डालना है ताकि इस प्लास्टिक, क्योंकि ये प्लास्टिक बाहर नहीं आ रहा है, मैंने इसकी कोशिश करी थी इसको बाहर लाने की, ये नहीं आ रहा है। तो अब मैं इसमें ऑयल डालूँगा ऐसे करके ना, तो देखते हैं इसकी चीची की आवाज़ ख़त्म होती है कि नहीं होती है। थोड़ा सा बस DIY कर रहे हैं, मुझे लग रहा है शायद रिपेयर हो जाना चाहिए। अब इसमें तेल डाल देते हैं ताकि इसके अंदर चला जाए। थोड़ा थोड़ा बाहर गिर रहा है बट चलेगा, उतना थोड़ा कम चलेगा। थोड़ा सा इसको पूछ देता हूँ एक्स्ट्रा को। अब मैंने इसमें तेल डाला है ताकि इसके अंदर चला जाए। अब इसके अंदर चला गया, इसको थोड़ा ऐसे हाथ से घुमा देना है। अब ये सॉफ्ट होने लग गया है। ये क्या है, हमने ना इसको 10 दिन हम बाहर चले गए थे कहीं, तो हमने इसको यूज़ नहीं किया, तो इसमें जर लग गया पानी से ना, इस रोड के ऊपर लोहे की, और ये प्लास्टिक चौक जाम हो गया। अब देखो ये सॉफ्ट हो गया, बिल्कुल ची पी आवाज़ नहीं आ रही है। तो ये 1800-1900 रुपये का आता है। लोग बाग इसको सोचते हैं ये ख़राब हो गया और इसको फेंक देते हैं, जबकि इसको हम ऐसे रिपेयर कर सकते हैं। अब देखो मैंने इसमें ऑयलिंग कर दिया है, अब ये एकदम सॉफ्ट हो गया। थोड़ा सा और कर देता हूँ ताकि